गाइस काफ़ी दिनों से मैं बीमार था, इसलिए वीडियो ना डालने के लिए माफ़ी। बट आज मेरी वाइफ ने मेरा मूड ठीक करने के लिए मंगाई है बहुत सारी मीठी मीठी चीज़ें, क्योंकि मुझको मीठा ही बहुत पसंद है। स्पेसिफिकली ये जो जलेबी रबड़ी मंगाई है ना, इसका तो कोई जवाब नहीं। सो गाइस, अपना जब कोई आपका ख्याल रखता है ना, तो बहुत अच्छा लगता है। इसी बात पे गाइस, प्लीज़ गो डाउन देयर, गिव मी a comment, subscribe to my channel, and thank you for watching this video. Have a nice day, have a healthy day, enjoy.